अक्षय तृतीया की पूजा भी गंगा जल के बिना अधूरी है। माँ गंगा का पृथ्वी पर अवतरण हिंदू धर्म की एक प्रसिद्ध पौराणिक कथा है, जिसका वर्णन वाल्मीकि रामायण, महाभारत और भागवत पुराण में मिलता है। आइए जानते हैं अक्षय तृतीया की कथा क्या है। अयोध्या के राजा सागर ने एक विशाल अश्वमेध यज्ञ करने का संकल्प लिया। यज्ञ का घोड़ा जब भ्रमण पर निकला, तब देवराज इंद्र ने उस घोड़े को चुराकर कपिल मुनि के आश्रम के पास छिपा दिया। राजा सागर के 6000 पुत्र थे, जो उस घोड़े की खोज में निकले और अंततः कपिल मुनि के आश्रम पहुंच गए। वहां उन्होंने मुनि को घोड़े के पास ध्यानमग्न अवस्था में देखा और बिना सोचे समझे उन पर घोड़ा चुराने का आरोप लगा दिया। ध्यान अवस्था भंग होने पर कपिल मुनि ने क्रोधित होकर सभी पुत्रों को भस्म कर दिया। भस्म हुए राजा सागर के वंशजों की मुक्ति करने का एक ही उपाय था, गंगा का धरती पर अवतरण, जिससे उनके पुत्रों के भस्म हुए शरीर को पवित्र जल के स्पर्श से मोक्ष प्राप्त हो सके। राजा सागर के पुत्र अंशुमान और अंशुमान के पुत्र दिलीप ने गंगा को पृथ्वी पर लाने के लिए कठोर तप किया, लेकिन वे सफल नहीं हो सके। अंततः दिलीप के पुत्र भागीरथ ने महान तपस्या की। तपसा भास्करम दीप्ति तपसा भूमिमेव च तपसा गगनम दिव्य तपसा लोकमात्मनः। तपस्या से सूर्य, धरती, आकाश और स्वयं आत्मा को भी प्राप्त किया जा सकता है। भागीरथ की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान ब्रह्मा ने गंगा को पृथ्वी पर भेजने का वरदान दिया। गंगा जब स्वर्ग में चली तो उनका वेग इतना प्रचंड था कि संपूर्ण पृथ्वी को बहा ले जाती। तब भगवान शिव ने गंगा को अपनी जटाओं में समेट लिया और धीरे धीरे पृथ्वी पर छोड़ा। पवित्र गंगा भगवान शिव के सिर पर आकार स्थित हुई और निर्मल होकर बहने लगी। गंगा धरती पर उतरी और भागीरथ के पीछे पीछे चलती हुई उस स्थान पर पहुंची जहां सागर के पुत्र भस्म हुए थे। जैसे ही गंगा का जल उन पर पड़ा, उनका मोक्ष हो गया। पितरों को तारने के लिए गंगा पृथ्वी पर आई और उन्होंने तीनों लोकों को पवित्र कर दिया। गंगा का अवतरण केवल जल का प्रवाह नहीं, बल्कि श्रद्धा, प्रयास और ईश्वरीय कृपा का सुपरिणाम है। भागीरथी की तपस्या आज भी भागीरथ प्रयास के रूप में जानी जाती है। किसी भी पर्व में आस्था की डुबकी चाहिए तो माँ गंगा के पास तो जाना ही पड़ेगा। अक्षय तृतीया की पूजा में भी गंगा जल का विशेष महत्व है। माँ गंगा को भी कर लें याद। हर हर गंगे।